एकोनाइट का मैंने आपको बताया था कि एकोनाइट में अचानक पन है और शिद्दत पाई जाती है जोर पाया जाता है एकोनाइट की तरह बेलोडोना में भी पाया जाता है बेलोडोना की मर्जें भी अचानक आती हैं और उनमें शिद्दत पाई जाती है खून एक जगह दौरा करता है जोर के साथ एकोनाइट में भी ऐसा होता है मगर बड़ा फर्क यह है कि एकोनाइट का खौफ बैलोडोना में नहीं पाया जाता उसमें एक किस्म की बेहसी पाई जाती है तकलीफ है तकलीफ़ का एहसास है सिर्फ लेकिन यह कि मैं मर जाऊंगा, मुझे ये हो जाएगा या कल को मेरा जनाजा निकलेगा तो क्या बनेगा इस किस्म के वहम और शदीद खौफ यकोनाइट में है तो अब आपको तमीज़ पता लग गई एक आदमी कहते हैं मुझे सिर दर्द शुरू हुई अचानक या अचानक छाती में दर्द हुई है या बुखार हो गया है या किसी को इन्फेक्शन हो गई है और उस तरफ खून का दबाव गैर मामूली तौर पर नज़र आता है तो आपके लिए कुछ मुश्किल नहीं है उससे एक दो बातें मरीज से करेंगे आपको पता चलेगा कि ये खौफजदा मरीज़ है या आम मरीज है अगर वो आम है तो बेल काम करेगी नहीं करेगी और अगर आपके पास वक्त ना हो और कसरत से दवाएं देनी हो तो ऐसी सूरत में बाज दफ़ा एकोनाइट और बेलाडोना का मिक्सचर बना दिया जाए तो दवा खुद ही फैसला कर लेती है मैंने काम करना है कि उसने काम करना है आप उसकी बारियाँ तस्सीम कर लेते हैं जहाँ बेलाडोना की बीमारी होगी वो वही काम करेगी एकोनाइट की खबर भी नहीं मिलेगी जिसम को जहाँ एकोनाइट होगा वहाँ बेलाडोना खामोश हो जाएगा लेकिन ये हर दवा के साथ आप नहीं कर सकते इसलिए एकोनाइट से बात चली थी तो दोबारा आपको याद करा रहा हूँ उसका नुमाया मिजाज खौफ का है और अचानक पन का है और खुश सर्दी में एकोनाइट खूब परवरिश पाता है इसी का मौसम है जो अमराज खुश सर्दी में अचानक आए और खौफ हो वहाँ आप आंखें बंद करके एकोनाइट दें और दो तीन खुराकों में ही एकोनाइट बहुत नुमाया असर दिखाएगी और इसके अलावा जैसे कि मैंने एक दफा बताया था बाद मुजमिल बीमारियों में भी ये असर दिखाती है हालांकि होम्योपैथ सिर्फ आगाज के लिए इस्तेमाल करते हैं आगाज़ के लिए तो इतना रिवाज है इसका कि बग़ैर देखे खौफ है या नहीं है सर्दी थी या गर्मी थी जो मरीज आए उसको पहले अकुनाट दे देते हैं बाद होम्योपैथ फायदा हो गया तो हो गया वरना फिर बाद में दवाई देंगे इसका फायदा उनको ये पहुंचता है कि कुछ हिस्सा ज़रूर फ़ायदा उठाया जाता है मरीजों की एक तादाद से फायदा उठा जाती है और अगर ना फायदा हो तो उसका नुकसान कोई नहीं है एक्वाइट खाकर किसी दूसरी दवा के लायक रहता है मरीज यानी एकुनाइट का ऐसा असर नहीं जो किसी दूसरी दवा को फायदे से रोक दे तो इसलिए आवाज़ में अगर आपने ये काम करना हो तो बेशक करें लेकिन इसको मुस्तकिल रूटीन बनाना अच्छी बात नहीं शुरू में नजला होते ही अगर एक्नाइट दिया जाए तो आजकल नजले का भी दौर है उसमें बाद फायदा पहुंचता है लेकिन एक और बात यह है कि जो नज़ला मौसमी नजला जिसको मैंने अभी नाम दिया था हेयर फीवर कहते हैं उसका अमूमन एकोनाइट से कोई ताल्लुक नहीं है एकोनाइट का मिजाज आनी जानी है अचानक नजला हुआ और या छोड़ दिया या कुछ देर चमटा रहा चिमटा रहा यह और बात है ये मुजमिन मरज नहीं है नजला लेकिन मुजमिन फीवर है मरज है इलामतें जैसी मिलती जुलती हैं हेयर फीवर को हम क्यों एक दायमी मरज कहते हैं और आम नज़ले को क्यों नहीं कहते उसकी वजह यह है कि आम नज़ला मुख्तलिफ किस्म के जरासीम के नतीजे में आता है चला जाता है और दायमी कैफियत को ज़ाहर नहीं करता हर आदमी कैसे भी सेहतमंद हो किसी भी मिजाज का हो वो नज़ले का शिकार हो सकता है दायमी तब होगा जब उस किसी मरीज का मिजाज ऐसा हो कि वो दायवी नज़लाती बीमारियों का मरीज हो उस रोज में एक्रोनाइट या ऐसी कोई दवा काम नहीं करेगी खा उसके आगाज ही में आप क्योंकि बीमारी मुस्तकिल मौजूद है उसका एक आर्जी मजहब आज या कल जाहिर हुआ है उसमें एकोनाइट का कोई काम नहीं है ना वो फ़ायदा देगी ना उस पर दिमाग जाना चाहिए उसमें मरीज का इलाज जरूरी है और जब तक मरीज का सही इलाज ना हो उसका उसको इन चीज़ों से छुटकारा नसीब नहीं हो सकता